नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल डॉक्टर नेगी मेडिकेयर में और मैं हूं आपके साथ डॉक्टर प्रदीप नेगी। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि वो कौन कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो कि सर्दी खांसी अगर आपको हो गई है तो उसके लिए सबसे बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन हम कौन सी देते हैं, जिससे कि ये हर तरह की खांसी में बहुत ही इफेक्टिव होती है। इन्हीं मेडिसिन के बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो जुड़े रहिए मेरे साथ। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारियां जो आपकी सेहत से जुड़ी हुई हैं वो मैं इस वीडियो के माध्यम से लेके आता हूं इस चैनल पर। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरे हर एक आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे और आप सेहत का लाभ उठा सके। तो चलिए बात करते हैं वो कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो खांसी में बहुत ही इफेक्टिव होती हैं हमारी होम्योपैथी में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सर्दी का मौसम आ चुका है और सर्दी खांसी जुकाम ये सारी परेशानियां हमें घेरने लग गई हैं। हमें कभी ना कभी किसी न किसी मौसम में खांसी और जुकाम का सामना बहुत जल्दी करना पड़ता है, और इस समय जो दिल्ली एनसीआर के साथ साथ पूरे उत्तर भारत में जो ठंड पड़ रही है उसके साथ ही हमें खांसी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिली है। तो अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा ठंडी हवा लगने से या ठंड लगने से आपको खांसी हो चुकी है तो उसके लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन हमारी आती है एकोनाइट 30। एकोनाइट 30 वहाँ पे बहुत अच्छा काम करती है। जहाँ आप अगर कहीं बाहर निकले हैं किसी काम से, तो वहाँ पे अगर आप बाहर हवा चल रही है बहुत ज़्यादा या सर्दी की वजह से आपको बहुत ज़्यादा ठंड और बहुत ज़्यादा सूखी खांसी आपको होने लग गई है, तो उस केसेस में आप एकोनाइट 30 की 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। 3 दिन तक आप कंटिन्यू रखिए तो खांसी में आपको बहुत ही आराम मिलेगा। साथ ही अगर आपको ठंड लगने से बुखार भी आ गया है तो भी आप एकोनाइट 30 का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है इस समय ये, क्योंकि इस पे सडन बीमारी अगर आपको होती है, सडन कॉज की वजह से, एक्सपोजर ऑफ कोल्ड एयर की वजह से, तो आप इसमें एकोनाइट 30 बहुत अच्छा उपयोगी साबित हुई है। नेक्स्ट मेडिसिन आपकी आती है हिपरसल 30। अगर ये उन पेशेंटों के लिए बहुत इफेक्टिव है जिनको बहुत जल्दी ठंड बहुत ज़्यादा पकड़ती है, जिनको बहुत जल्दी वेदर चेंज होने में ठंड लग जाती है, खांसी जुकाम लग जाता है। ठंड लगने की वजह से आपको गले में दर्द, टॉन्सिलाइटिस की समस्या, इन्फ्लेमेशन हो जाता है टॉन्सिल्स का, या फेरेंजाइटिस हो जाता है, लेरेंजाइटिस हो जाता है। सॉलो करने में अगर आपको दिक्कत आती है तो हिपरसल 30 आपके लिए इस समय बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। कफ के साथ साथ अगर आपको थोड़ा बलगम भी बन रहा है तो भी हिपरसल 30 आप ले सकते हैं। इसकी भी 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप जरूर लीजिए 1 हफ्ते तक। बहुत ही आराम मिलेगा आपको आपकी खांसी में। और टॉन्सिलाइटिस अगर आपको गले में दर्द है तो भी आप हिपरसल 30 ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन जो आती है वो है ब्रायनिया 30। अगर आपको सूखी खांसी बहुत है, बहुत ज़्यादा प्यास आपको ज़्यादा लग रही है, आपके जो म्यूकस मेम्ब्रेन है यानी लिप्स वगैरह बहुत ड्राई हो गए हैं, गला सूखा सूखा रहता है, आपको प्यास बहुत ज़्यादा लगती है और उसकी वजह से आपको बुखार भी बहुत ज़्यादा आ गया है, खांसते हुए आपको बहुत ज़्यादा छाती में दर्द होता है, महसूस होता है, चलने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। साथ ही साथ अगर आपको कब्जियत की शिकायत है, पेट की समस्या आपको है, क्योंकि म्यूकस मेम्ब्रेन जो है वो इंटेस्टाइन की है, तो इंटेस्टाइन में भी अगर आपको ड्राइनेस है बहुत ज़्यादा और कब्जियत की शिकायत ज़्यादा है तो ब्रायनिया 30 आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन हो सकती है। ड्राई कफ में बहुत अच्छा काम करती है ब्रायनिया 30। और अगर साथ ही साथ आपको ठंड की वजह से बुखार भी आ गया है तो भी ब्रायनिया 30 आप ले सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। कई पेशेंट्स को मैं दे चुका हूं और उनको बहुत ही लाभ मिलता है ऐसी सूखी खांसी में। 2-2 बूंद आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है स्पोंजिया टोस्टा। स्पोंजिया टोस्टा भी एक रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम में बहुत दी जाती है, जो कि बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होती है। अगर आपको क्रूफ कफ बहुत ज़्यादा बनता है, अगर आपको परसिस्टेंट ड्राई कफ बहुत ज़्यादा बना रहता है, कफ बहुत ज़्यादा बना रहता है, सांस लेने में दिक्कत आपको बहुत ज़्यादा होती है, अस्थमा के केसेस में भी हम स्पोंजिया बहुत देते हैं, क्योंकि अस्थमा के केसेस में ब्रेथलेसनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है, म्यूकस बहुत ज़्यादा बन जाता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, तो स्पोंजिया वहाँ पे बहुत अच्छा काम करती है।
ड्राई कफ पे या परसिस्टेंट अगर ड्राई कफ आपको बहुत ज़्यादा बना हुआ है, सांस लेने में आपको दिक्कत है, डिस्पनिया आपको अगर हो रखा है, तो स्पॉन्जिया टोस्टा 30 की भी आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, ज़रूर आप लीजिएगा इसको अगर आपको ये सारे सिम्टम्स मैच करते हैं तो। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है एंटियम टार 30। एंटियम टार 30 या 200 आप सिम्टम्स के बेसिस पे ले सकते हैं। 200 की डोज लेनी है तो आपको फ्रिक्वेंटली यूज़ नहीं करना, उसकी सिर्फ 2 डोज लेके छोड़ देना है। 30 की आप फ्रिक्वेंटली यूज़ कर सकते हैं, 2 से 3 दिन या 1 हफ्ते तक भी आप ले सकते हैं, 2-2 बूंद दिन में 3 बार। और ये एंटियम 30 वहाँ पे बहुत अच्छे पेशेंट पे काम करती है जहाँ पे खांसी के साथ साथ अगर चेस्ट में गड़गड़ाहट की आवाज़ आपको आती है, रैटलिंग साउंड अगर आता है कफ का, बहुत ज़्यादा कफ आपको बनता है लेकिन वो निकलता नहीं है खांसी के साथ साथ, तो वहाँ पे एंटियम टार्ट बहुत अच्छा काम करती है। ये चेस्ट को क्लियर करती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लियर करती है, म्यूकस पूरा वहाँ से निकाल देती है। अगर आपको कफ बहुत ज़्यादा बन रहा है तो चेस्ट को पूरा क्लियर करती है। तो एंटियम टार्ट 30 रैटलिंग कफ अगर आपको बहुत ज़्यादा बन रहा हो, गीली खांसी में बहुत अच्छा इसको दिया जाता है। बहुत ही अच्छे इफेक्ट हमने देखे हैं पेशेंट्स में। नेक्स्ट जो कफ की मेडिसिन है वो है ड्रोसेरा 30। अगर आपको नाइट में बहुत ज़्यादा कफ बनता है, ड्रोसेरा 30 आप वहाँ दे सकते हैं जहाँ पे नाइट कफ आपको बहुत ज़्यादा बनता है। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, इसकी भी आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं और इसमें भी आपको कफ में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है कोकस कैक्टाइज। कोकस कैक्टाई अगर आपको सुबह सुबह उठते ही खांसी बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाती है, स्पाज्मोटिक कफ आपको बन जाता है, बहुत जल्दी लगातार कफ रहता है, वहाँ पे कोकस कैक्टाइज 30 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। और जो लास्ट मेडिसिन आती है वो है सैम्बुकस। इसकी भी 30 30 भी आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। अगर आपको स्पाज्मोटिक कफ बहुत ज़्यादा बनता है, ड्राई कफ आपको रहता है, लैरिंग्स में आपको बहुत ज़्यादा कफ जमा हुआ है, तो वहाँ पे सैम्बुकस बहुत अच्छा काम करती है। तो ये थी मेरी सारी मेडिसिन्स कफ को जो ट्रीट करते हैं हम होम्योपैथी मेडिसिन से। अगर आपको कोई भी इनमें तकलीफ़ है तो आप इनमें अपने सिम्टम्स देख के जो मैंने बताए हैं इन मेडिसिन्स के, उसके बिहाफ पे आप ले सकते हैं ये। और अगर आपको कोई भी जानकारी मुझसे लेनी हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको दे रखा है। कोई आपको मेडिसिन्स किसी भी दिक्कत कोई है तो आप मुझसे भी सलाह ले सकते हैं, ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप घर बैठे मेडिसिन भी मंगवा सकते हैं। मैं डॉक्टर प्रदीप नेगी, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर मुझे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। इससे अगली मुलाकात मेरी अगली वीडियो में होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।